फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको हिकअप्स के बारे में बताने वाले हैं। हिकअप्स को लोकल ज़बान में हिचकी कहते हैं। तो आइए जानते हैं हिचकी क्या है। हिचकी डायफ्राम की इनवॉलंटरी कंट्रैक्शन है। डायफ्राम वो मसल है जो चेस्ट को एब्डामन से अलग करती है और सांस लेने में अहम किरदार अदा करती है। हर कंट्रैक्शन के बाद आपका वोकल कॉर्ड अचानक बंद हो जाता है, जिससे हिक की आवाज़ पैदा होती है। हिचकी किसी भी उम्र में किसी को भी हो सकते हैं। हिचकी बेज़रर है, लेकिन अगर ज़्यादा देर तक रहें तो ये किसी शदीद बीमारी की अलामत हो सकती है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हिकअप्स की काजेज़ की, यानी हिचकी की वजूहात क्या है। ये वाज़ेह नहीं कि लोगों को हिचकी क्यों आती है। हिचकी लगने की कई वजूहात हो सकते हैं, यानी खून में कार्बन डाइऑक्साइड की सतह कम होना, असाब में चिड़चिड़ापन, फिनेरिक नर्व जो गर्दन को डायफ्राम से जोड़ता है और वेगस नर्व जो दिमाग को मैदे के साथ जोड़ता है, सांस लेने के अमल के अहम हिस्से हैं। हल्की हिचकी यानी वो हिचकी जो मुख्तसर वक्त में ख़त्म हो जाती है, कि कई वजूहात हो सकते हैं। फ्रेंड्स, हिचकी आपको तब हो सकती है जब आप खाने पीने में जल्दी करते हैं, जब आप कार्बोनेटेड मशरूबात या अल्कोहल पीते हैं, जब आप गुंजाइश से ज़्यादा खाना खा लेते हैं, जब आप स्ट्रेस्ड कंडीशन में हो, यानी जब आपको एक्साइटमेंट या फियर हो, अपनी गर्दन के ज़्यादा खिंचाव से भी होता है। दवाइयों का इस्तेमाल, यानी ख़ासकर एंग्जाइटी की जो दवाइयाँ हैं, यानी बेंजोडाइज़ापीन्स वगैरह, बहुत गर्म या ज़्यादा ठंडा मशरूबात पीने से भी हिचकी हो सकती है। जनरल एनेस्थेटिक से बेहोशी के बाद या रिकवरी के बाद से भी हिचकी हो सकती है। कीमोथेरेपी के अमल से गुजरने के बाद भी हिचकी हो सकती है। जहरीले दवाओं को सांस के साथ लेने से भी हिचकी हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास हिचकी के काजेज़ हैं। फ्रेंड्स, अब सवाल पैदा होता है कि अगर हिचकी 2 दिन से ज़्यादा रहे तो इसका क्या मतलब है। अगर आपकी हिचकी चंद दिनों में दूर नहीं होती तो इन्हें परसिस्टेंस कहा जाता है, और हिचकी ज़्यादा देर तक चलती रहे तो इसे इंट्रैक्टेबल हिचकी कहते हैं। देर पा हिचकी शाज़ो नादर होती है। बेहंगम हिचकी एक बड़े तिबी मसले का हिस्सा हो सकती है। जब तक इस मसले को दुरुस्त नहीं किया जाता तब तक हिचकी ख़त्म नहीं हो सकती। इनमें सबसे बड़ी बुनियादी कंडीशन शामिल हैं कैंसर और ट्यूमर, स्ट्रोक, मैदा या ग़िज़ाई नाली की खराबी बशमूल गार्ड यानी मैदे या पेट की खराबी, यूरेमिया, नमूनिया, आंतों की बीमारियां, लबलबे की सूजन और मसाने की जलन, हेपेटाइटिस या जिगर का कैंसर, ट्यूमर और ज़ख़म, हिचकी सर्जरी के बाद बहाली के अमल के दौरान भी हो सकती है। अगर आपको हिचकी तवील अरसे तक रहे तो डॉक्टर से ज़रूर एडवाइस लें। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हिकअप्स की डायग्नोस की, यानी हिचकी की तशख़ीस कैसे की जाती है। हिचकी की तशख़ीस पेचीदा नहीं, ताहम आपके डॉक्टर को सिर्फ हिक साउंड सुनने की ज़रूरत है। ये देखने के लिए जिस्मानी मायना कर सकता है कि आया कोई बुनियादी कंडीशन आपकी हिचकी का सबब बन रहा है। अगर जिस्मानी मायने से तशवीश की कोई चीज़ ज़ाहिर होती है तो वो इमेजिंग टेस्ट, एंडोस्कोपिक टेस्ट और लैब टेस्ट जैसे टेस्ट का ऑर्डर दे सकता है। डॉक्टर आपसे सवालात पूछ सकता है कि आपको कितने अरसे से हिचकी है, आपको कितनी बार हिचकी आती है, क्या आपने हिचकी
ठीक करने के लिए कोई घरेलू इलाज आजमाया है? क्या आप अपनी हिचकी को ठीक करने के लिए दवा लेने में दिलचस्पी रखते हैं? क्या आपको गर्द तो नहीं? क्या आपके ख़ानदान में कैंसर की कोई हिस्ट्री है? क्या आपको रिसेंटली स्ट्रोक हुआ है? क्या आपको पहले ट्यूमर तो नहीं था? क्या आप किसी और अलामत का सामना तो नहीं कर रहे हैं? तो फ्रेंड्स, डॉक्टर आपसे इस किस्म के सवालात पूछ सकता है। फ्रेंड्स, अब आते हैं हिकअप्स की ट्रीटमेंट की तरफ, यानी हिचकी का इलाज क्या है। चूँकि हिचकी की सही वजह गैर यकीनी है, इसलिए कुछ ट्रीटमेंट काम कर भी सकते हैं या नहीं भी। ये घरेलू इलाज आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लिहाजा आम तौर पर इनको आजमाने में कोई हर्ज नहीं है। घरेलू इलाज में शामिल हैं जल्दी पानी पीना, दानेदार चीनी, रोटी के खुश्क टुकड़े या पिसी हुई बर्फ निगलना, गैगिंग यानी गले में उंगली रखकर दबाना, आहिस्ता से अपनी ज़बान खींचना, अपनी आंख को आहिस्ता से रगड़ने से भी हिचकी दूर हो सकती है, पानी से गार्गलिंग यानी गरारा करना, अपनी सांस को कुछ देर तक रोकने से भी हिचकी दूर हो सकती है, कागज़ के तेले में सांस लेना मगर प्लास्टिक का तेला इस्तेमाल न करें। तो फ्रेंड्स, अब सवाल पैदा होता है, क्या कोई ऐसी दवा है जो सीरियस हिचकी के लिए ले सकें? तो जवाब है, तवील अरसे तक रहने वाली हिचकी का इलाज दवाओं से किया जाता है। देर पा हिचकी के लिए आमतौर पर प्रिस्क्राइब्ड होने वाली दवाएं हैं गेबापेंटीन, बेक्लोफेन, क्लोरप्रोमाजीन, मेटाक्लोप्रामाइड वगैरह। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हिकअप्स की प्रिवेंशन की, यानी हिचकी की रोकथाम की। हिचकियों को कैसे रोका जाता है? बाज़ औक़ात इलाज से पहले ली जाने वाली दवाएं हिचकी को होने से रोक सकती है। मिसाल के तौर पर एनेस्थीसिया की वजह से आने वाली हिचकियों को पहले से मेटाक्लोप्रामाइड लेने से रोका जा सकता है। स्टेरॉइड के साथ रेमोस्टिरोन लेने से कीमोथेरेपी की वजह से होने वाली हिचकी को रोका जा सकता है। हल्की फुल्की हिचकी यानी जो थोड़े वक्फे में दूर हो जाती है को रोक सकते हैं अगर आपने इन चीज़ों से बचने की कोशिश की। वो हैं, खाने पीने में जल्दी न करें, कार्बोनेटेड मशरूबात न पिएं, अल्कोहल न पिएं, गुंजाइश से ज़्यादा खाना न खाएं, स्ट्रेस से बचें, अपनी गर्दन को ज़्यादा न खींचें, बहुत ज़्यादा गर्म या ठंडा मशरूबात पीने से गुरेज करें, कीमोथेरेपी से बचने की कोशिश करें, जहरीले धुएं को सांस के साथ लेने से परहेज़ करें। इन चीज़ों से परहेज़ करने से आप हिचकी को रोक सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ साथ कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर आगाह करें कि नेक्स्ट आने वाली वीडियो किस टॉपिक पर बनानी चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।